अब मजा आया? शक्ल देख के लग रहा है नहीं आया होगा। सो दिस इज द पावर ऑफ साउंड डिजाइन। तो आज की इस वीडियो में साउंड डिजाइन के बारे में डिटेल में बात करते हैं। अल्टीमेट गाइड टू साउंड डिजाइन। तो देखो, साउंड डिजाइन एंड मिक्सिंग बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है फिल्म मेकिंग का और एक एडिटर की लाइफ का, एडिटर के करियर का। उसको ये साउंड डिजाइन वाला पार्ट आना ही चाहिए अगर वो मीडिया इंडस्ट्री में काम कर रहा है या फिर ये इंटरनेट वाली दुनिया में काम कर रहा है। क्योंकि अगर आप फिल्म्स में जा रहे हो तो वहां पर तो सबका काम अलग अलग डिवाइडेड होता है, तो वहां पर इतनी जरूरत नहीं है। लेकिन एक साउंड डिजाइन वाला सेंस होना बहुत जरूरी है, वो हर जगह आपको चाहिए होगा। अब आप सोच रहे हो कि साउंड डिजाइन क्यों करते हैं? तो ये हम इसलिए करते हैं ताकि हम ऑडियंस को एक इमर्सिव एक्सपीरियंस दे सकें, ताकि वो उनको स्टोरी रियल लगे, उनके इमोशंस को टच करे। इसलिए साउंड डिजाइन हर एक चीज को रियल बनाता है। बट बहरहाल 100 बातों की एक बात, कुछ भी हो, एक एडिटर को साउंड डिजाइन के बेसिक्स पता होने चाहिए और जो कुछ बेसिक कॉमन साउंड इफेक्ट्स हैं उनके बारे में भी पता होना चाहिए। क्योंकि लॉर्ड फेरकर यही साउंड डिजाइन, यही साउंड इफेक्ट्स यूज होते हैं हमारे ट्रेलर एडिटिंग में, मूवी एडिटिंग में या फिर फिल्म की एडिटिंग में या फिर जितने भी तरीके की एडिटिंग होती है। तो देखो, ये वीडियो 2 पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले पार्ट में तो हम बात करेंगे साउंड इफेक्ट कैटेगरीज की। यहाँ पर कुछ 3 कैटेगरीज हैं हमारे पास साउंड इफेक्ट्स की, वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और उसके बाद हम 6 कॉमन साउंड इफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे जो हमेशा ही हर वीडियो में, ट्रेलर में यूज होते हैं। तो सबसे पहली कैटेगरी है हार्ड साउंड इफेक्ट्स। देखो, ये होते हैं, नाम से ही समझ में आ रहा है, थोड़े हार्ड साउंड्स, जैसे कि दरवाजे का खुलना, बंद होना दरवाजे का, ट्रैफिक का शोर, गन शॉट्स, जो थोड़े हार्ड होते हैं, हमें एकदम से सुनाई देते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि हम इनको हार्ड साउंड इफेक्ट्स क्यों कह रहे हैं। दूसरी कैटेगरी है बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट। तो इस कैटेगरी का यहाँ पर सिंपल सा यही मतलब है, एम्बियंट साउंड इफेक्ट। एम्बियंट साउंड इफेक्ट से यहाँ पर क्या मतलब है कि अगर आप एक कैफे में बैठे हुए तो जो कैफे का हल्का हल्का क्राउड का शोर है, वो वाला एक एम्बियंट साउंड इफेक्ट। या फिर अगर किसी जंगल में हो तो बर्ड्स का, ट्रीज का, रिवर के पास हो तो रिवर का चलने का, किसी झरने के पास हो तो झरने का गिरने का, या फिर किसी और एनवायरमेंट में हो तो उसका एम्बियंट साउंड। समझ में आ गया होगा बैकग्राउंड साउंड का यहाँ पर क्या मतलब है। बहुत सारे एग्जाम्पल हो गए। तीसरी और आखिरी कैटेगरी है हमारी फोले साउंड इफेक्ट। इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, ये फोले नाम भी बहुत सारे लोगों ने सुना होगा। तो ये साउंड इफेक्ट होते हैं जो एक एक्शन पर रखे जाते हैं, जैसे कि स्लैप का साउंड हो गया तो वो एक्शन पे आता है ना, छठ, तो फोले साउंड इफेक्ट। या फिर फुट स्टेप का एक साउंड इफेक्ट। या फिर अगर कोई सीन है जहाँ पर आप कपड़ा ऐसे करके उठा रहे हो या खींच रहे हो टेबल से, तो हल्का सा उसका साउंड इफेक्ट। तो आप समझ गए बहरहाल यहाँ पर कहने का क्या मतलब है फोले का। तो चलो, ये हमारी 3 कैटेगरीज तो हो गई, जिससे हमें ये समझ में आ गया कि हमारे साउंड इफेक्ट्स किस किस कैटेगरीज में डिवाइडेड है और कहाँ यूज होते हैं, ये भी आप समझ गए होंगे। अब बात कर लेते हैं उन 6 कॉमन साउंड इफेक्ट्स की जो जनरली हमेशा लॉर्ड फेरकर यूज होते हैं और कभी कभी ये एक साथ मिक्स करके भी यूज कर दिए जाते हैं एक अच्छा एडिट बनाने के लिए, एक अच्छी एडिटिंग के लिए। वो डिपेंड करता है एडिटर टू एडिटर। तो अब आप सोच रहे हो कि अमन भाई 6 से ज्यादा भी तो होते होंगे, मैंने तो सुने, मैंने तो 10 भी सुने, मैं तो 12 भी बता दूंगा। शायद आपने इस वीडियो में जो अभी मैंने लाइन बोली वो ठीक से सुनी नहीं। ये 6 मोस्ट यूज्ड एंड कॉमन। इसका ये मतलब है कि बहुत सारे ऑलरेडी हैं, लेकिन मैं 6 सबसे कॉमन आपको बता रहा हूं। समझ गए? वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले होती है हिट्स। आपने सुना ही होगा हिट्स के बारे में। ये एक सडन साउंड इफेक्ट्स होता है जो हमारे ट्रेलर्स में और इवन मूवीज में भी यूज होता है। और इसके काफी सारे वेरिएशंस भी हैं, जैसे कि सिनेमैटिक हिट, मेटल हिट, हार्ड हिट, लो हिट, और भी बहुत तरीके के इसके वेरिएशन आते हैं, अलग अलग जगहों पर यूज होते हैं। बताने बैठूंगा शाम हो जाएगी। ये साउंड इफेक्ट मोस्टली इम्पैक्ट के लिए यूज किया जाता है, जैसे कि गन शॉट के ऊपर लगा दिया या फिर डोर किसी ने झटके से बंद किया तब लगा दिया, या फिर एक सीन को खत्म करने के लिए जिसमें बहुत टेंशन बिल्ड हो गई थी तो एक हिट लगा दिया, या फिर ट्रेलर्स में ये अमूमन यूज होता ही है। दूसरे हमारे ड्रोन्स। इसके बारे में शायद कम लोगों ने सुना होगा। तो ये हमारे लॉन्ग साउंड इफेक्ट्स होते हैं जो हम एक सीन में एटमॉस्फेयर लाने के लिए यूज करते हैं। एटमॉस्फेयर से मतलब एक फील लाने के लिए आप कह सकते हो। अब देखो, ड्रोन साउंड इफेक्ट के भी काफी सारे वेरिएशंस हैं। वेरिएशन से यहाँ पर मतलब है टाइप, किस किस तरीके के वो आते हैं, जैसे कि डार्क एटमॉस्फेयर हो गया, डार्क ड्रोन, लाइट एटमॉस्फेयर, हैवी, या फिर थोड़ा एलियन वाला, या फिर बहुत ज्यादा हॉरर टाइप। तो इस तरीके के बहुत सारे वेरिएशंस इसके भी आते हैं। तो कभी कभी ड्रोन साउंड इफेक्ट में एक मेलोडी भी होती है। मेलोडी से मतलब एक रिपीटेटिव साउंड इफेक्ट होता है जो एक टेंशन या फिर एक सस्पेंस बिल्ड कर रहा होता है। The enemy tanks have stopped. बट ये कभी कभी होता है, हमेशा नहीं होता है। और अगर मैं मूड्स की बात करूं तो ये जो ड्रोन वाले साउंड इफेक्ट्स होते हैं ये हमारे हॉरर, कॉमेडी, एक्शन सभी जगह पर यूज होते हैं। एक डायरेक्टर और यहाँ पर एडिटर की अप्रोच हो सकती है, वो किस तरीके की स्टोरी दिखाना चाहता है। और कभी कभी हम ड्रोन साउंड इफेक्ट्स म्यूजिक की जगह पर भी या फिर म्यूजिक के साथ भी यूज कर लेते हैं टू गाइड व्यूअर्स मोटिवेशन टुवर्ड्स द स्टोरी। आप इस तरीके से समझ सकते हो। तो अब बात करते हैं वुशेस की।
देखो वुशेस के बारे में बहुत सारे लोग ऑलरेडी जानते ही होंगे, तो इसमें हम ज्यादा बात नहीं करेंगे, बस जो मेन बात है वो मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। तो देखो इस तरीके के जो साउंड इफेक्ट्स होते हैं वो क्विकली बिल्ड होते हैं और क्विकली ही खत्म हो जाते हैं, मतलब इनकी ड्यूरेशन बहुत कम होती है और ये एक हवा के झोंके की तरह आते हैं और चले जाते हैं, मतलब बहुत सडन होते हैं, लेकिन ये इम्पैक्ट के लिए यूज किए जाते हैं। तो अगर यूज की बात करूं तो इट इज यूज टू हाईलाइट द इंटेंसिटी ऑफ अ सीन, या फिर ये फाइटिंग सीन में ज्यादा यूज होते हैं, जैसे कि पंचेस हो गया, किक्स हो गई, गन शॉट्स हो गए, यहाँ से वहां जो कैरेक्टर्स जंप करते हैं या फिर कोई बस एकदम से गुजरती है, या फिर एक सडन इम्पैक्ट डालने के लिए वुशेस का यूज किया जाता है। और अगर मैं यूट्यूब की दुनिया में बात करूं तो वुशेस तो बहुत ही ज्यादा फेमस हैं वाइब ट्रांजिशन के ऊपर। तो देखो ये जो स्वेल्स होते हैं ये धीरे धीरे बिल्ड होते हैं, फिर ग्रेजुअली बढ़ते हैं और फिर धीरे धीरे कम हो जाते हैं। तो ये विशेस की तरह ही होते हैं, बट ये ड्यूरेशन में थोड़े लंबे होते हैं। एंड इट इज यूज टू एड ड्रामा एंड सीरियसनेस इन अ सीन। बस इतनी सी लाइन से आप समझ गए होगे, इसमें ज्यादा समझने की जरूरत है भी नहीं। और इसको हम कभी कभी ऑर्केस्ट्रल म्यूजिक के साथ भी यूज करते हैं टू मेक दी सीन मोर इम्पैक्टफुल। देखो यहाँ पर मैं ज्यादातर इम्पैक्ट वर्ड इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जितने भी हमारे साउंड इफेक्ट्स होते हैं वो एक तरीके का इम्पैक्ट ही क्रिएट कर रहे होते हैं, इसीलिए मैं यहाँ पर आपको इम्पैक्ट वर्ड ज्यादा बोल रहा हूं। नेक्स्ट है हमारे राइजर्स। तो देखो नाम से ही समझ में आ रहा है ये स्लो धीरे धीरे स्टार्ट होते हैं एंड देन ग्रेजुअली बिल्ड होते हैं एंड देन एब्रप्टली बंद हो जाते हैं। राइजर्स आपने बहुत सारे ट्रेलर्स में, मूवीज में देखे होंगे जो एक सस्पेंस या फिर एक टेंशन बिल्ड करते हैं फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ टाइम और एब्रप्टली फिर कट हो जाते हैं। और ये मोस्टली हमारे हॉरर मूवीज में भी यूज होते हैं, एक्शन में भी यूज होते हैं, कभी कभार कॉमेडी में भी यूज कर लिए जाते हैं। तो ये इनका यूज केस बड़ा वर्सेटाइल है। टेंशन या फिर एक सस्पेंस बिल्ड करने का मकसद होता है जो एक क्लाइमेक्स की तरफ जाता होता है। ये आपने ट्रेलर्स में बहुत देखा होगा कि भैया एक राइजर उन्होंने लगा दिया, बहुत तेजी से सीन आने लगे और धीरे धीरे वो बिल्ड हो रहा है एंड देन एब्रप्टली बंद करके टाइटल आ गया या फिर कोई एक दूसरा सीन आ गया। टू गेट टू दी बीट, आप समझ गए हो कि राइजर का मतलब। नेक्स्ट है हमारे सकबैक्स। तो देखो इसके नाम से आप कंफ्यूज मत होना, मैं आपको बहुत इजी भाषा में समझा दे रहा हूँ कि ये क्या है। आप सिंपल समझ लो, ये हमारा एक रिवर्स साउंड इफेक्ट होता है। जो हमारे ऑलरेडी मेटेलिक हिट्स होती हैं या फिर मेटेलिक साउंड इफेक्ट्स होते हैं, बस उनको रिवर्स कर देते हैं और इसमें ज्यादा कुछ समझने की बात नहीं है। तो अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे वैक्यूम क्लीनर हवा को सक करता है पीछे ऐसे, तो इसी तरीके का एक साउंड इफेक्ट होता है जो एक रिवर्सल इफेक्ट दिखाता है। और ये डायरेक्टर्स और फिल्म मेकर्स तब यूज करते हैं जब उनको कोई भी चीज बहुत सडन दिखानी होती है बिना ऑडियंस को कंफ्यूज करे। तो अगर मैं आपको एक बोनस टिप दूं तो मेरी बोनस टिप यही है साउंड इफेक्ट्स के बारे में कि जितने भी मैंने आपको ये 6 कॉमन साउंड इफेक्ट्स के नाम बताए हैं, आप यहाँ से सुनने के बाद अपने एडिट में अप्लाई जरूर करना, इनको गूगल पर सर्च करना और अपने एडिट में लगाकर देखना ताकि आपको बेटर क्लियरिटी हो जाए। तो यहाँ पर मैं सिर्फ इनका क्या मतलब होता है, इनका क्या यूज है, इनके कितने वेरिएशंस हैं और एग्जाम्पल देकर ये सारी चीजें आपको समझा रहा हूँ। तो आप अपनी क्रिएटिविटी से इनको अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हो। और अपने आप में ही साउंड डिजाइन और साउंड इफेक्ट्स एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है और मैंने पूरी कोशिश की है इस वीडियो में आपको बहुत आसान भाषा में समझाने की, उन 3 कैटेगरीज से या फिर इन 6 कॉमन साउंड इफेक्ट्स टाइप से। एंड मैं हमेशा बोलता हूँ कि देयर आर नो हार्ड एंड फास्ट रूल्स इन फिल्म मेकिंग और एडिटिंग, और इसमें भी साउंड डिजाइन में भी हमारे नहीं है। ये आपकी क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको अच्छा कैसे दिखा सकते हो। अगर वो अच्छा लग रहा है तो आप सही जा रहे हो, अगर वो एब्रप्ट लग रहा है, ऑडियंस को पसंद नहीं आ रहा है, तो आप बेकार जा रहे हो। इट्स जस्ट लाइक दैट। मुझसे बहुत से लोग कह रहे थे कि साउंड डिजाइन के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना दो, तो ये वीडियो हाजिर है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बता देना। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे सेफ एंड